आ जाओ भाई आ जाओ। हकीम लुकमान के असल नुस्खे यहाँ से मिलेंगे। ये शरबत है हरा, तबीयत को कर दे हरा भरा। और ये है मंजन खास दांत के कीड़े का, बाकी कीड़े की गारंटी नहीं है, दांत का कीड़ा खराब करेगा। ये बासी है, किसी को सही वाला सामान दे। चुप चुप क्यों नहीं हो रहा? और मौजज़ाती तेल सर से लेकर पांव तक कहीं भी दर्द उठे एक बार लगाओ, दोबारा कभी दर्द नहीं होगा। भजन ट्राई करे एक दवा, हर जगह का दर्द खत्म करेगा। थाईलैंड, तुर्की और अमेरिका से मंगवाया हुआ, खास मर्दाना ताकत के लिए। बाजी लोग साइड से निकले। गुले बनफ्शा, सपिस्तान, गौज़बान, तुख्मे खुबाजी, मुलेठी, जलवतरी और पुदीने की टिकड़ी एक नंबर, एक नंबर। सर्दियाँ मिलेगी एक नंबर। एक बार आओ, बार बार आओ। जो खाए एक बार जवान रहे पूरी हयात। हाजमे का चूरन एक बार खाओ, फिर माजून खाओ, फिर जाके दोबारा खाना खाओ। छटाक करके हजम करेगा, छटाक करके खाया पिया हजम एक झटके से बार। माजून, असल माजून कुश्ते और सलाजीत यहाँ से मिलेगी। एक नंबर, एक नंबर। एक दफा खाओ सदा रहो जवान, बच्चा खाए जवान हो, जवान कभी ना बूढ़ा हो। एक बार, एक नंबर, एक नंबर। इसे चुप क्यों नहीं करा रहा? ज़बान, तुख्मे खुबाजी, मुलेठी, जलवतरी, पुदीने की टिक्की एक नंबर, एक नंबर। वजन ये 200 रुपए का, 300 का है आपके लिए। आपकी शक्ल देख के 100 रुपये कम किया मैंने। ले जाएं, सब घर वालों के लिए एकदम बेहतरीन। खाना पीना सारा हजम करेगा। एक बार वॉशरूम जाओगे, वापस आके दोबारा खाना खाना। ये कब चुप होगा? दिमाग खराब। ले जाओ भाई, ले जाओ। 200 रुपए का भाई। मौलवी साहब, खास मर्दाना ताकत के लिए इधर आइएगा। मौलवी साहब इधर आओ। थाईलैंड से मंगवाइए, थाईलैंड से। एक नंबर कुश्ता है। वजीरिस्तान की भी है, ये थोड़ी सी बची है। खास सलाजीत है, खास सलाजीत। एक माचिस की तीली यूं करके दूध में मिला के पीनी है। 3 दिन तक पसीना नहीं जाएगा तुम्हारा, 3 दिन तक। का दिन बेकार है, कोई गाहक ही नहीं नजर आ रहा। ये हाथ हो रहा है गिरा। ये मेवा खाते हैं, ज़ाया करते हैं, खरीदते कुछ नहीं है। दुकान बंद कर देती हूँ। ठीक है भाई, किलो गए हो? कैसे दिया भाई? 100 रुपए दर्जन। हाँ भाई लड़के, कैसे दिया मेवा? मेवा जो है अच्छी क्वालिटी का है या ऐसी है? चेक तो करा। अच्छी क्वालिटी का है, पर खाने के लिए नहीं है। खरीदना तो खरीदो वरना जाओ। मैं देख रहा हूँ तुझे 2-4 दिनों से, जिस तरह तू नजाकत से बात करता है ना, और पूरा बाजार तेरा आशिक हो जाएगा। चल दे ये किशमिश दे दे। वैसे रिहायशी कहाँ क्या, पीछे से कहाँ है? अपने काम से काम रखो। ओए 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 ओए, और गुस्से में तो और भी जालिम लग रहा है। गाल देख अपने, मेरे शरबत अनार की तरह लालो लाल। कितने पैसे हुए? 800।
800 क्या, ये ले पूरा 1000 रख। और खुशी से दे रहा हूँ। आराम से, हमसाए हैं हम तो। सुबह से मैं देख रहा हूँ तेरे पास गाहक वाक नहीं आ रहे। ऐसे नहीं आते गाहक, जोर लगाना पड़ता है। ऐसे कोई नहीं आता मुफ्त में, इससे थोड़ी आएगा।